हेलो एवरीवन, आई एम केयर डॉक्टर डॉक्टर बजरंग इज माय पेशेंट और बहुत ही अच्छे यूट्यूबर हैं हमारे श्यामलाल जी। अब इनका ट्रीटमेंट चल रहा है। श्यामलाल जी एक बार हाई बोल दीजिए, इनको इधर देखिए। हाय कैसा है? हो जाता है कभी कभी। सीधा लेटिए, एक बार अलाइनमेंट देख लेते हैं। नीचे ले लो। अलाइनमेंट अपसेट है आपका, तो देखो बहुत ज्यादा देखो ऐसे ऐसे रुको, ढीला छोड़ो उसको, पहले ढीला ढीला छोड़ो, बिल्कुल फ्री ऐसे देखो। अच्छा नहीं तो गलत फहमी तो वो इसका एक सांस लेंगे, बिल्कुल लूज छोड़ना है। चाचा सोमलाल सिंगल फ्रेम की है ना, सिंगल फ्रेम का भी वैसे चाचा कट रहे थे लूज, इसको ऐसे ऐसे सांस लेके ना छोड़ देना पूरा फ्री बॉडी। बताते रहेंगे। छोड़ो छोड़ो बाहर, बस बस। थोड़ा सा प्रॉब्लम है, दिखा रहा है इनके नी भी नहीं। देखो ये टच नहीं होता ना आपका, देखो अभी ये देखो, ये यहाँ तक है, ये नहीं, ये देख लीजिए। अभी देखो ये कम से कम ये दिखा रहा है आपका। देखना भाई, आप कोई फिंगर रखो अभी, देखो फिर इसको लेवल में करते हैं। ये मान लीजिए, आप देख लीजिए। और अभी इसका देखें तो ये जा रहा है 4 तक। लो छोड़िएगा, जियो छोड़ी जी ना। यही फ्लो टार्सल जॉइंट लॉक हो रहा है तुम्हारा। टार्सल जॉइंट लॉक हो रहा है, मूवमेंट पूरा नहीं करता है तुम्हारा, है ना? टार्सल जॉइंट लॉक है इनका, लॉक है तो लू छोड़ेंगे बिल्कुल ढीला। बस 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 इधर छोड़ेंगे बिल्कुल। बस बस यहाँ से पकड़ना है, थोड़ा आगे बस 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 बस। इधर क्यों लेटी एक बार, वन साइड। बस मिलन हो फिर सुपारी दो छोड़ेंगे बिल्कुल ढीला छोड़िए। सिंगल पार्ट बस मिलता है मार्केट में मिले। कैल्शियम लॉक कर रहा है, कम है ज्यादा, लॉक हो रहा है, ज्यादा हो रहा है इस पर, कहीं कहीं गांठों पे। नी में तो कोई पेन वेन नहीं रहता ना। साइड से खड़े जाएंगे। एक मिनट अब उल्टा देखना एक बार, जो उनका वो नहीं मिल रहा था ना, वो देख लेते हैं चेक करके कितना क्या चेंज हुआ है। धीरे छोड़ेंगे। अब देखना भाई सोनू, पहले 5 तक था ना, 5 बेटा छोड़ता, देखो ये 6 था, 6 पे। अब देखो, देख लीजिए भाई, ये तो यहाँ पे आ गया तुम्हारा, देखो अभी एक सीटिंग में ही, वीडियो में है तुम देख लेना। तो ये देखो यहाँ पे आ गया, 2 में भी चला जाएगा। दर्द तो नहीं हो रहा था ना, साइड से खड़े हो जाएंगे। वो चलिए चाचा, अब चल के देखिए कैसा लग रहा है पूरी बॉडी को। हैं भारीपन सब खत्म हो गया ना, नेक वगैरह देखो बिल्कुल फ्री हो गया।
कैसा लगा सच बताइए, जो भी लगता है ना, घूम के घूमिए अभी। बेहतरीन ऐसा लग रहा है, मैं बहुत देर तक करवाए तो रहे। चाचा बताइए, करवाते ही रहो ना वास्तव में अब बताइए कैसा लग रहा है। मजा आ गया एकदम, बहुत बेहतरीन एकदम थेरेपी। और कैरोप्रैक्टिक जो ट्रीटमेंट है अभी इसमें क्या पूरी अलाइनमेंट किया है अभी। इंग्लिश में नाम लिया हो तो मुंह पे कहना है कैरोप्रैक्टिक क्या है, मतलब कुल मिला के बहुत बढ़िया ऐसा ट्रीटमेंट देखा आपने कभी? बेहतरीन। तो अच्छा है, इसके बारे में क्या संदेश देना चाहते हैं जिनको ट्रीटमेंट लिया है, तो उनको क्या रिव्यू उनके बताइए आप। अगर डॉक्टर साहब बता रहे हैं कि जैसे मेडिसिन विदाउट मेडिसिन हो सकता है, तो सबसे पहले यही कराइए, और मेडिसिन तो सबसे बाद में है फिर। तो सबसे पहले तो यही कराइए। आपका अपना अनुभव क्या रहा है बताइए। मेरा अनुभव सबसे बढ़िया ये है कि पहले कभी ऐसा हुआ ना है, सबसे मजा आया, मतलब करवाया जैसे वेट रखा था कोई फ्री हो गया एकदम, है पूरी बॉडी रिलैक्स है एकदम इस टाइम। ठीक है, थैंक यू। आपकी वीडियो अपलोड कर सकते हैं यूट्यूब के लिए। बिल्कुल जी। ठीक है, थैंक यू।